are not very comfortable. But we are also extremely happy because Indic Academy organizes almost 3 to 4, sometimes 5 book launches almost every month. And in last 1 year, they have done 150 book launches. Wow. Nobody in 70 years of independent India has ever done this kind of service without expecting anything in return. And I have been told whenever book launches are there, ek to logon ko maar maar ke lana padta hai. And most of the people who are there are your family members and friends who have just come and yawning. So it's a very good sight to see so many people. Yesterday I was in Pune and I was told never in the history of Pune so many people came for the book launch. Because somewhere I believe this is not just a book, it's not my story. Somewhere it's a story of every Indian. Especially all those middle class, small town Indians. Some people who are here from Breach Candy may feel bad, but I'm going to say a few things which are not going to be very comfortable. So thank you everybody. Thank you Sandeep, thank you Jaggi. Jaggi is a rock star of journalism and you must have heard that a lot of people call journalists prostitutes and media traders. But it's a curse on this country because of 5 or 7 people's corruption. Those 7, 8, 10 lakh hard-working journalists, all those who are standing there, which one of them you think is corrupt here? They work in scorching heat, in impossible situations, conditions. But the whatever we know about this world today is because of them. So we should, I think, get rid of this habit of always blaming journalists for everything. There are some great journalists like Jaggi, who work, you'll find him writing an article, standing like this, at the airport, at a taxi stand, in the bus. He's always writing and he's writing good things. Mr. Anupam Kher has, of course, he's one of the best actors we have seen in this 100 years of cinema in this country. But there is something which I want to tell you about Mr. Kher. I came to film industry just by accident. I never planned it. I was in advertising, very comfortable, and earning definitely more money than what I'm earning now. But then film happened. Films happened. Television happened, actually, not films. I was making ad films. And Mr. Kher was the first person who gave me a job in Bombay. And without even asking me anything, he was in a gym. I met him and he said, "Mere saath car mein chalo." He's also an early riser. And I was in the car and he said, "I joined his company." And what happened after that, there is a lot of that is in the book, my relationship with him. In 2010, I was doing a workshop called I Am Buddha, how to make creative thinking for global leadership in one of the 10 best business institutes called Indian School of Business in Hyderabad. Town, now it is a huge town, from a lower middle class. मेरा देश मुझसे 8 साल बड़ा है. मैं जिस 55 में बॉर्न हुआ था, हिंदुस्तान 47 में आज़ाद हुआ था, तो मैं हमेशा इंडिया को अपना बड़ा भाई समझ के चलता रहा. इट्स अ फैक्ट, इट्स दैट्स हाउ आई लिव्ड. और मुझे बहुत सालों तक पता ही नहीं चला कि देश में या ज़िंदगी में ईमानदारी के अलावा कोई और चीज़ भी होनी चाहिए. Because we were very poor. My father was earning 90 rupees per month and we were 14 in one family. Dada, chacha, bagara. And we were happy. That was the most amazing thing. And once I asked my grandfather, I said, "We are very poor, why are we happy?" His answer was phenomenal. He said, "When you are very poor, the cheapest luxury is happiness." तो मुझे समझ में नहीं आया कि लोग अलग तरह की भी सोचते हैं. जो हमारे स्कूल की प्रेयर थी सारे, जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, मतलब 8 साल हुए थे आज़ाद हुए को, मगर प्रेयर ये थी. सो मुझे लगता था, और जितने भी आसपास रहने वाले थे, वो कोई क्लर्क था, कोई हेड क्लर्क था. सो सोसाइटी एंड नेबरहुड वॉज द सेम काइंड ऑफ इकोनॉमिक स्ट्रक्चर. ये तो अभी इकोनॉमिक स्ट्रक्चर वर्ड्स वगैरह मैं अब इस्तेमाल करता हूँ. तब तो सब लोग, मतलब DAV स्कूल में पढ़ा था मैं, हिंदी मीडियम स्कूल में. आई वेंट टू अ स्कूल वेयर ABCD वर टॉट इन 5th स्टैंडर्ड. मतलब द फर्स्ट टाइम आई स्पोक इन इंग्लिश वॉज इन बॉम्बे आफ्टर आई केम हेयर टू बिकम एन एक्टर. सो फॉर मी लाइफ वॉज वेरी सिंपल.
एंड एवरीथिंग वॉज, बट मुझे तो ये सिखाया गया है. सो मुझे कोई भी चीज़ सरप्राइजिंग नहीं लगती थी. आई रैन अवे फ्रॉम होम स्टीलिंग 100 rupees फ्रॉम माई मदर्स टेम्पल टू गिव एन ऑडिशन फॉर माई एक्टिंग क्लास. गॉट कॉट, गॉट स्लैप्ड अराउंड. मेरे नॉर्मल फादर थे, नॉर्मल मदर थे. मदर बहुत मारती थी बात बात पे. पढ़ाई लिखाई में बिल्कुल बकवास. मैंने जिंदगी में कभी 38% मार्क्स से ज़्यादा नहीं लिए, कभी भी नहीं. मतलब आई वॉज नेवर ग्रेट इन स्पोर्ट्स ऑल्सो. आई वॉज सो स्लो दैट वंस माई PT टीचर सॉ मी रनिंग, ही सेड, इवन इफ यू रन अलोन यू विल कम सेकेंड. There was nothing extraordinary about me. So when you call me as a major guest today in a book launch, I feel very impressed with myself. So I have a greatest quality, which is, I personally feel, which is a sense of wonder about life. So every time something like this happens, and I feel everybody who is sitting here has 100% got more than 38% marks. ये तो 90 से कोई नहीं. मैं तो आज पागल हो जाता हूँ. 99% पागल हैं क्या? 99% marks लेने वाले. मतलब पेरेंट्स भी मतलब बेवकूफ़ हैं और बच्चे भी बेवकूफ़ हैं. 99% मार्क्स. बट माई फादर सेलिब्रेटेड माई फेलियर्स एंड माई मीडियोक्रिटी, बिकॉज उनको पता ही नहीं था कि शायद इंटेलिजेंट क्या बना. मेरा बेटा क्लर्क बने या जो भी बनेगा. इट्स ओनली व्हेन आई, एज लाइफ अनफोल्डेड इटसेल्फ, आई सडनली डिस्कवर दैट देर आर अदर काइंड ऑफ पीपल ऑल्सो, जो बेईमानी में विश्वास करते हैं, जो चालाकी में विश्वास करते हैं. तो मेरी स्लेट जो थी वो सफ़ेद थी या काली थी, बिल्कुल साफ थी. तो धीरे धीरे उस पर इम्प्रेशन चेंज होते चले गए. व्हेन आई फर्स्ट वेंट टू नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा, दैट वाज द फर्स्ट टाइम आई एनकाउंटर दैट स्टूडेंट्स आर डिफरेंट काइंड्स ऑफ पीपल ऑल्सो. वी हैड आर डिपार्टमेंट ऑफ ड्रामा, मीन्स ड्रामा स्कूल के जो हमारे डायरेक्टर थे मिस्टर अलकाजी, इज फाइनेस्ट टीचर ऑफ एक्टर्स इन एक्टिंग और ड्रामा इन द वर्ल्ड अकॉर्डिंग टू मी. अंग्रेजी में बात करते थे और सूट पहनते थे और पढ़े लिखे ऐसे थे, उनको देख के लगता था हे भगवान, परमात्मा खुद एक्टिंग सिखाने आ गए. उनके खिलाफ जब पहली बार, मैं थर्ड ईयर में था, हड़ताल हुई, आई वॉज शॉक्ड. क्यों? कि ये अंग्रेजी में बात करते हैं, पढ़े लिखे हैं, ऑटोक्रेटिक हैं और हमारे को ड्रामा स्कूल में पंचुअल होने को बोलते हैं, हैं? और हमको, हमारे को बास्केटबॉल नहीं, बॉल नहीं खेलने देते हैं, हमको रिक्रिएशन के लिए सैटरडे संडे को छुट्टी नहीं मिलती. मैं सोचता था कि ये 24 घंटे कम है पढ़ने के लिए, 24 घंटे एक्टिंग सीखने के लिए कम है, 7 दिन कम पढ़ते हैं हफ्ते में, 365 दिन कम पढ़ते हैं साल में. आई वॉन्ट टू बी इन द लाइब्रेरी, आई वॉन्ट टू कॉन्स्टेंटली. एंड देर इज़ ए मेजॉरिटी ऑफ ग्रुप पीपल हु आर सेइंग अलकाजी साहब को निकालो, बिकॉज ये जो है इन्होंने डिक्टेटरशिप करा चला रखी है ड्रामा स्कूल में. दैट वॉज द माई फर्स्ट एनकाउंटर दैट देर कैन बी अ डिफरेंट परस्पेक्टिव अबाउट लाइफ ऑल्सो, देर इज अ डिफरेंट नरेटिव अबाउट लाइफ ऑल्सो. एंड मिस्टर अलकाजी वॉज स्टैंडिंग देयर अलोन, और हम 8 स्टूडेंट थे. ऑल 8 ऑफ अस आर वेरी सक्सेसफुल टूडे. ऑल दोज पीपल हु वेंट ऑन ए हड़ताल हैव नथिंग टू डू इन लाइफ, नथिंग. वो बस नारे लगाते रह गए. और वो मिस्टर अलकाजी वहां पर खड़े हैं, और ये इट्स लाइक मेरे स्कूल के लोग अगर मेरे खिलाफ आज हड़ताल करें तो आई विल बी शॉक्ड. तो उनके लिए कितनी ह्यूमिलेशन. उन्होंने अपनी जिंदगी के, बॉम्बे से गए थे, बॉम्बे में थिएटर करते थे, उन्होंने अपनी जिंदगी के, उन्होंने नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा ज्वाइन एस्टैब्लिश किया था, 35 साल उन्होंने दिए थे अपनी लाइफ के, और आज उन्हीं के स्कूल के स्टूडेंट उनको बोल रहे थे ऐसे थोड़ा चलता है स्कूल, ये नहीं होता यहाँ पर, डेमोक्रेसी नहीं है यहाँ पर हमको अंग्रेजी में बात करनी है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं है. हाँ, नहीं, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन मुझे समझ नहीं आएगी. फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन आज तक नहीं मुझे समझ में क्या होता है हमारे देश में आज कुछ जिसका. तो दैट वॉज द फर्स्ट एनकाउंटर. दूसरी तो मतलब डराया गया उनको. तो मैंने कहा कि मैं तो मिस्टर अलकाजी के साथ हूँ, बिकॉज ये मेरे गुरु और इन्होंने मुझे, मैंने जो भी सीखा इनसे सीखा है. तो बोल दिया, वर्ड पड़ गया, चमचा है ये सारा चमचा है. बट आई नेवर, माई अपब्रिंगिंग वॉज दैट नो, आई एम जस्ट बिलीविंग दैट व्हाट माई टीचर टॉट मी.
देन व्हेन आई केम टू बॉम्बे, क्योंकि मुझे अंग्रेज़ी बोलनी नहीं आती थी और मैं अंग्रेज़ी लिख लेता था और अंग्रेज़ी मैं पढ़ लेता था मगर बोलता नहीं था, तो मेरे को कोई सीरियसली लेता ही नहीं था, खासकर ये फिल्म के क्राउड में, कि मैं सोचता था मैं इनसे ज़्यादा अच्छा जानता हूँ मगर मैं एक्सप्रेस नहीं कर पाता, तो आई वॉज मेड टू फील स्मॉलर बिकॉज आई कुड नॉट कम्युनिकेट इन इंग्लिश. अगेन माई अपब्रिंगिंग वॉज दैट देयर इज नथिंग फील स्मॉलर, हम हिंदी में सारे बात करते हैं, क्या फ़र्क पड़ता है. But there was a group of people who made me feel smaller because I could not communicate in a language which they thought makes you feel superior. So there is a constant effort which people will make you feel smaller. Not, and if you think that you need to feel smaller, then you will feel smaller. But they will, as you said very correctly, they will confuse you. क्या अंग्रेजी बोलनी ज़रूरी है? तो मेरे एक चाचा जी, पहली हमारे जो चाचा जी एक ही थे ग्रेजुएट हमारे पूरे खानदान में, मतलब उनको मैंने चिट्ठी लिखी और उनको मैंने कहा कि मेरे को अंग्रेज़ी बोलना ज़रूरी है मेरे लिए. तो उन्होंने कहा बेटा किसी भी लैंग्वेज को सीखने के लिए बोलना शुरू कर दो. तो मैंने डिसाइड किया जब मैं स्ट्रगलिंग एक्टर था बॉम्बे में कि 4 बजे से लेकर 6 बजे तक मैं सिर्फ अंग्रेज़ी में बात करूँगा. मेरे सारे दोस्त 4 से 6 तक भाग जाते थे मेरे पास, आ गया अभी अंग्रेज़ी में बात करेगा. मैं चाहे सब्जी वाले से बात करनी है, चाहे किसी IAS ऑफिसर का बात करनी है, चाहे किसी अनपढ़ डायरेक्टर प्रोड्यूसर से बात करनी है, आई विल ओनली स्पीक इन इंग्लिश माई फ्रेंड. सो वो भी मैंने कर लिया बिकॉज मेरा पर्पज था कि मैं इनको अपने आप को छोटा महसूस नहीं कराने दूंगा. देन आई सेड काम नहीं मिला, तीन साल तक काम नहीं था. आई हैड टू स्लीप ऑन द प्लेटफॉर्म, आई वॉज स्लीपिंग ऑन द बीच, देयर वॉज नो वर्क कमिंग अप, आई हैड फिनिश्ड माई exhausted my whatever money I had earned, और मेरे फादर को तो पैसे देने की उनको हिम्मत नहीं थी. आई ऑल्सो लुकड एट लाइफ फ्रॉम ए कॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू. माई फर्स्ट लैंड लेडी वॉज अ धोबन, उनके एक छोटी सी कोई 10x8 का दुकान उनके घर था, तो बेडरूम में जो था हमारा था वो हम सोते थे 4 लड़के स्टूडेंट्स, और एक किचन जो था वो पर्दे से अलग होता था उस तरफ उसके बच्चे सोते थे. तो मैंने उसको बोला कि मेरे को एड्रेस दे दो यहाँ का, मेरे को अपने फादर को एड्रेस भेजना है. जब उन्होंने मुझे, उसके बेटे ने जो पढ़ा लिखा नहीं था, उसने कुछ लिख के दिया कि ये मेरा एड्रेस है, जब मैंने एड्रेस देखा तो मैं ज़ोर से मुस्कराया. उसमें क्या एड्रेस था? अनुपम खेर 2x15 खेरवाड़ी खेर नगर खेर रोड बैंड्रा ईस्ट. भाई साहब अब देखिए, दिस इज व्हाट लाइफ इज अबाउट. इनको मैंने जिंदगी भर के लिए एक स्टोरी दे दी कि अनुपम खेर ने मेरे को रोका. ये अपने बच्चों को बताएंगे, इनके बच्चों को बताएंगे, उनके बच्चे उनको बताएंगे. दिस इज अ स्मार्ट मार्केटिंग स्टेप वर्क दैट आई हैव डन. सो मेरा कहने का मतलब यह है कि कॉन्स्टेंटली पीपल लाइक दीज विल ट्राई टू मेक यू फील स्मॉलर, will try to make you confused. Finally got a first film. I was 28. I was given the role of a 65-year-old man in Saransh. Shooting se 10 din pehle mujhe pata laga, mere dost ne kaha ki tere ko film se nikal diya hai. And this is a fact. This is why I'm not scared of anybody, because that is the power of self-made person. Jab aap kisi se is baat se nahi darte na, log aapko is baat se darate hain ki ye aapki kamzori hai. तो मुझे फ़ोन करके किसी ने बोला, मेरे दोस्त सुहास खांड के, उसने कहा मैं कल राजश्री प्रोडक्शन के ऑफिस में गया था और वहाँ पर मैंने सुना है कि तू मेन रोल नहीं कर रहा है, जिसकी मैं 6 महीने से रिहर्सल कर चुका था. रोज़ शिवाजी पार्क जाके बैठता था और देखता था बुज़ुर्ग लोगों को कैसे अपने बच्चों को खिलाते हैं, एंड आई हैड वर्कड वेरी हार्ड फॉर देट. और 1 जनवरी 1984 को फिल्म की शूटिंग शुरू होने वाली थी. 20 दिसंबर 1983 दिस फ्रेंड ऑफ माई टोल्ड मी दैट यू आर नॉट doing the main role, Sanjeev Kumar is doing the main role. I was horrified because I was going through worst period of my life, humiliation, lack of dignity. It was a worst. I mean, I was an educated gold medalist from the National School of Drama. So I called up Mr. Bhatt and I said, Bhatt sahab, मैंने एक अफवाह सुनी है, कितना लोग बकवास करते हैं कि मैंने सुना कि मैं ये रोल नहीं कर रहा हूँ. भट्ट साहब बड़े कैजुअली बोले, हाँ अनुपम, और राजश्री पीपल वॉन्ट एस्टैब्लिश्ड एक्टर, दे आर नॉट टेकिंग ए न्यू कमर, सो डोंट वरी, डू यू डू द अदर ओल्ड मैन्स रोल, ओके बाय. सो देन आई थॉट दिस इज एन अमेजिंग अनबिलीवेबल इंडस्ट्री दैट आई एम मेड टू फील दैट, एंड ही सो कैजुअल अबाउट इट.
इनफैक्ट आई जस्ट वेंट टू हिज हाउस दिस लास्ट नाइट. सो मैंने कहा कि मैं इस शहर को छोड़ देता हूँ, दिस सिटी डज नॉट डिजर्व मी, आई विल गो बैक, आई विल बिकम अ टीचर, आई विल बिकम इन लखनऊ, इन शिमला और इन दिल्ली, बट आई विल लीव दिस सिटी. बट नाउ आई सेड, नाउ आई कैन टेल हिम व्हाट आई थिंक ऑफ हिम, बिकॉज माई ग्रैंड फादर यूज टू से ऑलवेज दैट इफ यू वॉन्ट टू बी इक्वल विद एनी बडी इन द वर्ल्ड, जस्ट डोंट एक्सपेक्ट एनीथिंग फ्रॉम द अदर पर्सन. इफ आई डोंट एक्सपेक्ट एनीथिंग फ्रॉम, इफ आई एम नॉट एक्सपेक्टिंग एनीथिंग फ्रॉम यू सर, देन वी आर इक्वल्स ना. तो मेरे को सडनली इस बात से पावर का एहसास हुआ. मैंने टैक्सी में अपना सारा सामान रखा, होल्ड ऑल होते थे उन दिनों, वो बिस्तर लगा के और ट्रंक रखा अपना, और मैं पहुंच गया भट्ट साहब को बताने कि व्हाट डू आई एक्चुअली थिंक ऑफ हिम ऑन माय वे टू वीटी स्टेशन ऑन द 21st of December 1983. सो लिफ्ट वाज नॉट वर्किंग, ही वाज ऑन द 6th फ्लोर, ग्रीन एकर, आई स्टिल रिमेंबर, पाली हिल. पर आदमी को जब बहुत गुस्सा आता है ना तो बहुत शक्ति मिलती है. तो मैं लिफ्ट में गया, मैंने दरवाजा खोला, भट्ट साहब को लगा, उन्होंने कहा अरे दिस इज फैंटास्टिक, यू आर टेकिंग, दिस इज अ स्पोर्ट्समैन स्पिरिट, आई एम ग्लैड यू आर डूइंग द अदर ओल्ड मैन्स रोल. मैंने कहा भट्ट साहब एक मिनट रुकिए. आई टुक हिम टू माय टू हिज विंडो, आई सेड वो टैक्सी देख रहे हैं, इसमें मेरा सारा सामान पड़ा है, मैं जा रहा हूँ शहर को जाके, पर जाने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप दुनिया के सबसे बड़े फ्रॉड हैं. मतलब दिस इज तो वेरी माइल्ड वर्जन ऑफ लैंग्वेज आई एम टॉकिंग टू यू. उनके एक छोटी सी कोई 10x8 का दुकान उनके घर था, तो बेडरूम में जो था हमारा था वो हम सोते थे, चार लड़के स्टूडेंट्स, और एक किचन जो था वो पर्दे से अलग होता था, उस तरफ उसके बच्चे सोते थे. तो मैंने उसको बोला कि मेरे को एड्रेस दे दो यहाँ का, मेरे को अपने फादर को एड्रेस भेजना है. जब उन्होंने मुझे, उसके बेटे ने जो पढ़ा लिखा नहीं था, उसने कुछ लिख के दिया कि ये मेरा एड्रेस है, जब मैंने एड्रेस देखा तो मैं ज़ोर से मुस्कराया. उसमें क्या एड्रेस था, अनुपम खेर 2x15 खेरवाड़ी खेर नगर खेर रोड बैंड्रा ईस्ट. भाई साहब आप देखिए, दिस इज व्हाट लाइफ इज अबाउट. इनको मैंने जिंदगी भर के लिए एक स्टोरी दे दी कि अनुपम खेर ने मेरे को रोका. ये अपने बच्चों को बताएंगे, इनके बच्चों को बताएंगे, उनके बच्चे उनको बताएंगे. This is a smart marketing step work that I have done. So, मेरा कहने का मतलब यह है कि constantly people like these will try to make you feel smaller, will try to make you confused. Finally got a first film. I was 28. I was given the role of a 65-year-old man in Saransh. Shooting से 10 दिन पहले मुझे पता लगा, मेरे दोस्त ने कहा कि तेरे को फिल्म से निकाल दिया है. And this is a fact. This is why I'm not scared of anybody, because that is the power of self-made person. जब आप किसी से इस बात से नहीं डरते ना, लोग आपको इस बात से डराते हैं कि ये आपकी कमजोरी है. तो मुझे फ़ोन करके किसी ने बोला, मेरे दोस्त सुहास खांड के, उसने कहा मैं कल राजश्री प्रोडक्शन के ऑफिस में गया था और वहाँ पर मैंने सुना है कि तू मेन रोल नहीं कर रहा है, जिसकी मैं 6 महीने से रिहर्सल कर चुका था. रोज़ शिवाजी पार्क जाके बैठता था और देखता था बुजुर्ग लोगों को कैसे अपने बच्चों को खिलाते हैं, एंड आई हैड वर्कड वेरी हार्ड फॉर दैट. और एक जनवरी 1984 को फिल्म की शूटिंग शुरू होने वाली थी. 20th December 1983 दिस फ्रेंड ऑफ माई टोल्ड मी दैट यू आर नॉट डूइंग द मेन रोल, संजीव कुमार इज डूइंग द मेन रोल. आई वॉज हॉरिफाइड बिकॉज आई वॉज गोइंग थ्रू वर्स्ट पीरियड ऑफ माई लाइफ. Humiliation, lack of dignity. It was a worst. I mean, I was an educated gold medalist from the National School of Drama. So I called up Mr. Bhatt and I said, Bhatt Saab, मैंने एक अफवाह सुनी है कि इतना लोग बकवास करते हैं कि मैंने सुना कि मैं ये रोल नहीं कर रहा हूँ. Bhatt Saab बड़े कैजुअली बोले, हाँ अनुपम, राजश्री पीपल वॉन्ट एस्टैब्लिश्ड एक्टर, दे आर नॉट टेकिंग ए न्यू कमर, सो डोंट वरी, डू यू डू द अदर ओल्ड मैन्स रोल, ओके बाय. So then I thought, this is an amazing, unbelievable industry that I am made to feel that, and he's so casual about it. In fact, I just went to his house this last night. So मैंने कहा कि मैं इस शहर को छोड़ देता हूँ, this city does not deserve me. I will go back, I will become a teacher, I will become in Lucknow, in Shimla or in Delhi, but I will leave this city. But now I said, now I can tell him what I think of him. Because my grandfather used to say always that if you want to be equal with anybody in the world, just don't expect anything from the other person. If I don't expect anything from, if I'm not expecting anything from you, sir, then we are equals, na?
तो मेरे को सडनली इस बात से पावर का एहसास हुआ. मैंने टैक्सी में अपना सारा सामान रखा, होल्ड ऑल होते थे उन दिनों, वो बिस्तर पर लगा के, और ट्रंक रखा अपना, और मैं पहुंच गया भट्ट साहब को बताने कि व्हाट डू आई एक्चुअली थिंक ऑफ हिम. ऑन माय वे टू वीटी स्टेशन ऑन द 21st of December 1983, सो लिफ्ट वॉज नॉट वर्किंग, ही वॉज ऑन द 6th फ्लोर, ग्रीन एकर, आई स्टिल रिमेंबर, पाली हिल. पर आदमी को जब बहुत गुस्सा आता है ना तो बहुत शक्ति मिलती है. तो मैं लिफ्ट में गया, मैंने दरवाजा खोला, भट्ट साहब को लगा, उन्होंने कहा अरे दिस इज फैंटास्टिक, यू आर टेकिंग, दिस इज अ स्पोर्ट्समैन स्पिरिट, आई एम ग्लैड यू आर डूइंग द अदर ओल्ड मैन्स रोल. मैंने कहा भट्ट साहब एक मिनट रुकिए. आई टुक हिम टू हिज विंडो. आई सेड वो टैक्सी देख रहे हैं, इसमें मेरा सारा सामान पड़ा है, मैं जा रहा हूँ शहर को जाके, पर जाने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप दुनिया के सबसे बड़े फ्रॉड हैं. मतलब दिस इज तो वेरी माइल्ड वर्जन ऑफ लैंग्वेज आई एम टॉकिंग टू यू, दिस इज द माइल्डेस्ट. सब बोल रहा था, मतलब जो भी मुंह में आ रहा था, बट आई वॉज क्राइंग ऑल्सो, आई वॉज डेस्परेट, आई वॉज हॉरिफाइड. और फिर मेरे को जब कोई फाइनली एक गुस्से में एक क्लाइमैक्स की लाइन मिलनी बहुत ज़रूरी होती है, कि ये अब कोई क्लाइमैक्स की लाइन नहीं मिल रही थी. जब मुझे कुछ नहीं मिला तो मैंने कहा और भट्ट साहब आप सच्चाई पे फिल्म बना रहे हैं, आप में खुद में सच्चाई नहीं है, आप कैसे ये फिल्म बना सकते हैं सारांश, आपकी फिल्म तो झूठी है और अब लाइन नहीं मिल रही कोई कमाल की, और आपकी फिल्म झूठी है और मैं आपको बताना चाहता हूँ मैं एक ब्राह्मण हूँ, मैं आपको श्राप देता हूँ. तो मैंने भट्ट साहब को पकड़ क्या बोला, आई वॉज हाउलिंग, आई वॉज डेस्परेट, आई वॉज सो सैड, आई वॉज सो डिसअपॉइंटेड, सो हर्ट, सो डिजेक्टेड. बट मैं अब तो मैं हंसते हुए बोल रहा हूँ, बट उससे और मैं बोल के श्राप देता हूँ, और मुझे लग रहा था यहाँ से कुछ निकल जाए जरा वो चिंगारियाँ मिंगारियाँ तो मज़ा आ जाए यहीं पर भस्म हो जाए. मैं फिर 9-6 सीढ़ियाँ उतरा और मैं टैक्सी में बैठा, और भट्ट साहब ऊपर से चिल्लाया अरे ऊपर आ. फिर मैं चढ़ा सीढ़ियाँ, वो आया और मैं ऊपर गया, उन्होंने फ़ोन उठाया और राजश्री में फ़ोन किया, उन्होंने कहा ये फिल्म तो मैं अनुपम खेर के साथ ही बनाऊंगा. एंड एज दे से रेस्ट इज हिस्ट्री. सो नहीं नहीं मैं कुछ नहीं जानता. तांबे चौंतीस साल से दोस्तों 515 फिल्में करने के बाद याद ही बाहर जाना चाहता है. सो थैंक यू ऑल द बेस्ट. क्या ओके आज इनकी दुकान दूसरी जगह लगने वाली, क्या यहाँ की फोटो हो गई, आई कैन अंडरस्टैंड. ओके दादा थैंक यू ऑल. नहीं जाओ भी हटो. तांबे जी आपके फोटोग्राफ मुझे मिले, मुझे अच्छा लगा. सो व्हाट आई एम एक्चुअली ट्राइंग टू से व्हाई दिस होल दिस हैज नथिंग टू डू विद, बिकॉज मुझे आपने बड़ा इंटेलिजेंट बनाया आज, मुझे पता ही नहीं था कि मैं इस तरह की अच्छी बातें करता हूँ. नो सीरियसली दिस इज व्हाट माय आई थिंक स्ट्रेंथ इज दैट आई नेवर रियलाइज दैट मैंने इनको मैंने ये जरूर पता था कि जब इन्होंने फिल्म कंप्लीट की तो मैंने कहा विवेक ने के साथ मैंने पहले काम किया है, मेरी कंपनी में काम करते थे, इनकी बाकी फिल्में देखी हैं, बट ये फिल्म इसने यहाँ से निकली है, इस फिल्म के बाद ये एज ए पर्सन चेंज हो जाएगा. बिकॉज दैट इंसिडेंट ऑफ श्राप चेंज्ड मी, इट ऑल्सो मेड मी रियलाइज कि आपकी जिंदगी में कभी भी कोई भी आपको निकाल सकता है किसी चक्कर में. द अदर डिसिल्यूजनमेंट बिगेस्ट डिसिल्यूजनमेंट केम इन द फॉर्म ऑफ इंडिया अगेंस्ट करप्शन. इंडिया अगेंस्ट करप्शन अगेन आई सेड हिंदुस्तान के बारे में बात हो रही है, हिंदुस्तान के बारे में पहली बार कुछ ऐसी बात हो रही है जिसमें लोग इकट्ठे हो रहे हैं हज़ारों की तादाद में. आई वाज शूटिंग इन पुणे, आई नेवर न्यू हु मनीष सिसोदिया वाज, हु अरविंद केजरीवाल वाज, हु आई ओनली न्यू अन्ना हजारे. और मैंने उनको खुद फ़ोन करके बोला मैं इस मूवमेंट को ज्वाइन करना चाहता हूँ बिकॉज ये हिंदुस्तान के बारे में है और हिंदुस्तान की एक सर्टन ब्रीड के बारे में है. सो मैं गया और मैंने वहाँ पर स्पीच दी और मैंने बोला और मुझे लगा कि बड़ा अच्छा है और कितनी बातें हो रही हैं. एंड इट टर्न्ड आउट टू बी सो डिसअपॉइंटिंग, इट वॉज सो डिसअपॉइंटिंग.
The biggest disappointment, one of my biggest disappointment is the outcome of India against corruption. No. Look, I see the pictures of Arvind Kejriwal lying down in some office. I feel how the majority of youth of India was conned by these certain people. How means I don't have मुझे मैंने अभी अभी और 500 फिल्म करूँगा मगर मुझे किसी से डरने की जब आप सच बोलते हैं ना तो आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है. You see why this book is important today, not because it's and I represent Hindi cinema, Bollywood, so to say that Bollywood में ऐसा बात नहीं, मैं भी Bollywood की बात करता हूँ, ये भी Bollywood फिल्म में बनाते हैं, so we are not different. So there is a very strong power in Bollywood. The Hindi cinema has a great power, and I am a complete Hindi film actor. So I don't agree with this that Bollywood does not do things. I'm a part of people that if they listen to me, if I talk about it, that's because I am part of it. So I'm very proud to be part of it. Why is this book important? But again, there is a scenario going on where it is you are made to get confused. Aapko लोग आजकल के ज़माने में आपके किचन में घुसाए हैं, आपको क्या खाना चाहिए, आपको क्या नहीं खाना चाहिए. व्हेन आई स्टार्टेड स्पीकिंग अबाउट 2 years बैक अबाउट इंडिया एंड अबाउट आज सेना के बारे में बात करो, लोग कहते हैं ऐसा क्या होता है सेना के बारे में, क्या वो अपना काम कर रहे हैं. मतलब कैन यू इमेजिन इससे ज़्यादा शर्मनाक बात क्या हो सकती है. देर इज़ अ पर्सन हु इज़ प्रिटेंडिंग टू बी द होपफुली they think and their people think that they will be he will be the next prime minister. Hey, aaj main coca cola jo hai wo pehle shikanji banata tha, desh ka prime minister kaisa hoga, aisa hoga. Means are you cuckoo about it? I'm sure that he is a very nice person or whatever it is, but I want a prime minister who makes me feel proud of it. But because in the last 4 years there is no corruption, there is no, so let's confuse it. Yaar bada disciplined aadmi hai, apne bare mein sochta hai, ha apne speeches deta rehta hai. Every single day there are 5 tweets about somebody who is doing some small work over there. रोज हर संडे को मन की बात करता है. क्या होता है मन की बात, ऐसा थोड़ा होता है हम भी कर सकते हैं. योगा करता है, योगा पॉपुलर बना दिया. सो हाउ दे आर कन्फ्यूजिंग यू दैट द मैन हु इज डूइंग द ग्रेटेस्ट वर्क फॉर आवर कंट्री, लेट अस पुट एलिमेंट ऑफ डाउट इन हिम अबाउट हिम, विच इज वेरी डिसअपॉइंटिंग एंड विच मेक्स यू फील वेरी एंग्री. हिंदुस्तान अनुपम खेर देश के बारे में बात करता है, जरूर पॉलिटिक्स ज्वाइन करना चाहता होगा. इसकी बीवी बीजेपी में, इसलिए बीजेपी के बारे में बात करता है. इसको फिल्मों में काम नहीं मिलता है, इसलिए ये देश के बारे में बात करता है. सो पीपल हु आर टॉकिंग अबाउट कंट्री, लेट्स पुट डाउट अबाउट दीज पीपल इन एवरीबडीज माइंड. बहुत अच्छा बोला आपने. मैं कभी बाप माँ चार थप्पड़ मारेगी कि नॉट बिकॉज ऑफ एनीथिंग एल्स. आज मैं बीफ खाना चाहता हूँ माँ. माँ तूने आज तक मुझे दूध पिलाया है, आज मुझे बीफ खिला. So, and then they will try to make you, बड़े बड़े editors आपके बारे में editorial लिखेंगे, they will try to make you feel, how are you? He is my student. I've seen you after so many years. How wonderful. So, very thankful to you for writing this book. And thankful to you for everybody who came out and are taking the world head on. Because that is the only way. मेरे जहन में एक सेना वाले की इज्जत पता क्या है, इसका इट हैज समथिंग वेरी सिंपल इंसिडेंट. आई वॉज वॉट हमारे शिमला में 4 थिएटर थे, शाही सिनेमा, रिट सिनेमा, रिवोली सिनेमा एंड रीगल सिनेमा. शाही सिनेमा वॉज द स्ट्रेंजेस्ट काइंड ऑफ थिएटर. उसमें जब तक टिकट विंडो नहीं खुलती थी लाइन होती थी, जैसे टिकट विंडो खुलती थी लाइन टूट जाती थी. उससे पहले लोग प्रिटेंड करते थे कि हम बड़े डिसिप्लिन लोग हैं. तो दो बदन फिल्म लगी थी मनोज कुमार जी की, दो बदन, तो हम सब लाइन में खड़े थे, एक्टिंग कर रहे थे, लाइन में खड़े हैं. अभी खिड़की खुलेगी तो खिड़की वाला जो टिकट बेचने वाला होता था उसकी सिर्फ इतनी सी वो पिजन होल होता है ना जैसा छोटा सा, तो उसमें आपको हाथ डालना होता था, वो आपको टिकट पैसे देते थे, आप उसको वो आपको टिकट देता था. तो मेरे से आगे एक फौजी खड़ा था, वो भी पिक्चर देखने आया था, एंड ही वॉज ए हवलदार.
फौजी वो खड़ा था और लाइन में खड़ा था और जैसे ही टिकट खुली हुड़दंग मच गई, लोग ऐसे ऐसे करें, तो उसने भी थोड़ा हिल हिल के अपना पैसा डाला, उसने कहा दो टिकटें देना। तो बिकॉज देयर वाज टू मच हैपनिंग आउटसाइड, तो अंदर से उसने बोला किसी ने, उसको पता नहीं था कौन है, उसने कहा कि घबरा मत, देता हूँ इसको बोला। इस आदमी ने हाथ से उसका गिरेबान उठाया, पकड़ के उसको 2-3 इंच ऊपर किया, उसने कहा हरामजादे गोली से नहीं घबराया तो तुझसे क्या घबराऊंगा। दैट विल नेवर गो आउट ऑफ माई सिस्टम एवर। मेरी आंख में मैंने पूरी पिक्चर ऐसे नहीं देखी, ऐसे देखी। गोली से नहीं घबराया भाई साहब, तेरे से क्या था? No script writer has written such a more bigger, brilliant dialogue than this, कि हरामजादे गोली से नहीं घबराए तो तुझसे क्या घबराऊंगा। So how can I not talk about a man standing on the frontier for and helping us? How can I not applaud a person who is in a worthy? आज ये बड़ा आप अच्छा बोला कि the difference between शब्दों का जो खेल आपने बोला कि militant और terrorist। कल परसों एक बहुत बड़े चीफ एडिटर को मार दिया गया है, उसके बारे में थ्योरीज बनाई जा रही हैं। अरे सीधा बोलो कि टेररिस्ट ने मारा है। इट्स अनफॉर्चुनेट दैट देयर इज अ जर्नलिज्म पर सबसे बड़ा प्रहार जो हुआ है वो परसों कश्मीर में हुआ है, कि एक न्यूज़पेपर के एडिटर को मार दिया है एंड देयर इज नो आउटरेज। दे आर ट्राइंग टू सॉर्ट ऑफ, उसको भी अलग किया जा रहा है कि नहीं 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 शायद कुछ इसको से फोर्सेस में से किसी ने शायद एग्जैक्टली। सो पीपल हु आर सिटिंग हियर, प्लीज टेल योर फ्रेंड्स, टेक पीपल हेड ऑन हु आर ट्राइंग टू सॉर्ट ऑफ टॉक अबाउट अगेंस्ट माय कंट्री। माय कंट्री इज द बेस्ट कंट्री इन द वर्ल्ड टुडे, आई नो इट एंड यू नो इट। और बहुत अच्छा किया आपने ये कॉइन किया ये वर्ड। अच्छा उनको वो बहुत सर चिलमिला जाते हैं, वो आपको कैसे डिफेंसिव कर सकते हैं, भक्त है, चमचा है, बीजेपी का स्टूज है, राइट विंगर है। मैं पक्का आपसे बेटर हिंदुस्तानी हूँ, दैट्स द प्रॉब्लम, वो आप में गट्स नहीं। बस मैंने जितना बोलना, और भी कुछ लिखा है जरा, बेस्ट थिंग अबाउट यू इज़ यू, कुछ भी हो सकता है। थ्योरी फिर हुई ना, तो मैंने किताब लिख दी। मेरी अभी किताब की बात है, भाई साहब क्या हुआ, मेरी लाइफ में कभी ऐसी इनसिक्योरिटी नहीं हुई। देयर वाज अ वेरी फेमस फिल्म टू बी और नॉट टू बी, उसमें जो जब टू बी और नॉट टू बी हैमलेट जब स्पीच देता है, तो हैमलेट की जो वाइफ जो रेल उसमें बैठी होती है, वो उसका सीन, तो उसका लंबा स्पीन है, तो जो एक हीरो जो है वो जाता है, बिकॉज दैट इज द ओनली टाइम ही कैन मीट हिज वाइफ और समथिंग लाइक। तो एक्टर के लिए बड़ी इनसिक्योरिटी है कि ऑडियंस उठ के जा रही है, उनका तो समझ में आ रहा है, आप कहाँ जा रहे हैं। सो आई रोट ए बुक इन इंग्लिश कॉल्ड द बेस्ट थिंग अबाउट यू इज यू, अबाउट लाइफ कोचिंग, नॉट अबाउट एक्टिंग। तो वो बिकॉज सिंपली लिखी थी, मैंने एयरपोर्ट पे लिखता था, मैं उसको लाउंजेस में लिखता था कि एंगर इज़ नॉट इम्पॉर्टेंट, एंगर इज़ द वर्स्ट इमोशन इन द वर्ल्ड। इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग बुक अबाउट टुडे, इट्स अबाउट योर बुक, बट आई एम ट्राइंग टू से समथिंग डिफरेंट। सो वो चलते चलते वो बेस्ट सेलर हो गई, तो मैंने अपने पिताजी को कहा, हु वॉज वेरी अनवेल, मैंने कहा पापा मेरी किताब अंग्रेजी में बेस्ट सेलर हो गई, तो उन्होंने पता क्या जवाब दिया था, अल्लाह मेहरबान तो गदड़ा पहलवान। वो सिर्फ एक रिश्ते में हम तुम्हारे बाप लगते हैं वही बोल सकता था। तो थैंक यू विवेक फॉर दिस, एंड आई पार्टिसिपेटेड इन द फिल्म एंड स्टेड इन द हॉस्टल और एट विद एवरीबडी, बिकॉज देर इज एन एक्टर अलाइव इन एवरीबडी। यू डोंट डू अ फिल्म बिकॉज ऑफ द फिलोसफी, यू डू द फिल्म बिकॉज ऑफ द रोल। आई थॉट इट द रोल हैड लॉट्स ऑफ कॉन्फ्लिक्ट, इट्स ओनली आफ्टर आई डिड द फिल्म आई रियलाइज कि मैं आपसे पूछा भी था, मैंने कहा यार एक प्रोफेसर अपने स्टूडेंट को गलत क्यों बोलेगा, तो उन्होंने कहा खेर साहब आप मेरी बात मान लीजिए ऐसा होता है। तो हमारे तो सारे जितने प्रोफेसर थे टीचर थे, वो मेरे एक टीचर की 7 बेटियां थी, वो पढ़ाते कम थे, उनको इसी की टेंशन रहती इनकी बेटियों की शादी कैसे करूँ।
And over here, there was this professor who was actually making these urban Naxals for in the country. So thank you for writing this. Thank you. It was very educative. And thank you. Aap logon ne hansa mere baaton mein, mujhe acha laga. Thank you.